पहले लाल रंग यानी इंग्लिश में रेड कलर और फिर हरा यानी ग्रीन और अब नीला यानी इंग्लिश में ब्लू। और अब बारी है पीले रंग की। अंग्रेजी में हम पीले रंग को क्या बोलते हैं? येलो। और अब हर दरवाजे के पीछे हम एक वाहन रखेंगे। चलिए अब देखते हैं क्या आपको अंग्रेजी में रंगों के नाम याद रहते हैं कि नहीं। ये लाल रंग कौन सा है? रेड। बहुत बढ़िया। और अब दूसरी गाड़ी की बारी। ये हरे दरवाजे के पीछे जाएगी। आप बता सकते हो हरे रंग को क्या कहते हैं? ग्रीन। बहुत बढ़िया। बताओ ये 66 नंबर वाला वाहन किस रंग के दरवाजे के पीछे जाएगा? सही कहा, ब्लू यानी नीला। आप सब लोग ऐसे ही खेलते रहो। और अब ये थोड़ा मुश्किल भी हो सकता है। बताओ ये कौन सा है? क्या ये याद है आपको? इस पीले रंग को कहेंगे येलो। सही कहा। अब हमारे रंग भरे कप में पहली गाड़ी आएगी। ऐसा लगता है इसे थोड़ी मेरी मदद की जरूरत है। ये देखो, ये डूबना नहीं चाहती। अब बाहर निकाल कर देखते हैं कि हमें कौन सा वाहन मिलता है। ये फायर ट्रक जैसा लगता है। अब इसे परोरो के दोस्त के पास रख देंगे। ये खेले बिना नहीं रह सकता। अब हरे रंग से भरे कप में दूसरे वाहन को डालते हैं। अब जल्दी निकाल कर देखो कि कौन सा वाहन है। अरे वाह, ये कन्वर्टेबल लगती है। कन्वर्टेबल ऐसी गाड़ियां होती हैं जिनकी छत नहीं होती। और ये आया तीसरा वाहन, सीधा रंग के अंदर। चलो जल्दी देखें कौन सा वाहन मिलेगा। अरे वाह, ये क्या हुआ? ये तो पुलिस कार बन गई। इसको यहाँ रखेंगे हमारे मित्र पोबी के साथ। अब बारी है चौथे वाहन की, जो पीले रंग से भरे कप में जाएगा। चलो इस चिमटी से चेक कर देखते हैं हमने क्या बनाया है। और ये है पीली जीप। ये लो एडी, ये तुम्हारे लिए है। हमारे पास सबके लिए एक एक वाहन है। परोरो को मिलता है फायर ट्रक, क्रॉन्ग को कन्वर्टेबल, बॉबी को पुलिस कार और एडी को जीप। अरे ये क्या? ऐसा लगता है स्कूल बस हमारे लिए और भी साथियों को ला रही है। चलो इन्हें बाहर निकाल कर इनसे मिलते हैं। ये है पैटी द पेंगुइन, लूपी द बीवर, रोडी द रोबोट और हमारी मित्र जेनेविव। जी हाँ, बस गाड़ियों में रंग करो, फिर तुम हमारे साथ खेल सकते हो। ये हमारे नए दोस्तों के लिए अच्छी खबर है। चलो गाड़ियों में रंग करते हैं। बैंगनी से शुरू करेंगे यानी इंग्लिश में पर्पल। अब लगाएंगे गुलाबी रंग यानी पिंक। ये स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक जैसा लगता है। और अब ये सुनहरा रंग यानी गोल्ड। ये थोड़ा भूरे रंग का लगता है पर ये सुनहरा ही है। अब हमारे पास है नारंगी रंग यानी ऑरेंज। हम नए रंगों के साथ अपने मित्रों के लिए 4 वाहन और रंग सकते हैं। चलो दरवाजा खोलो। नंबर 1 यानी नंबर 1। यहाँ बहुत सारे बुलबुले बने हैं। आओ चिमटी से देखें हमें क्या मिला। ये वॉक्सवैगन बीटल जैसी लगती है। इसे हम यहाँ पैडी के सामने रखकर दूसरे वाहन को उठाएंगे। दरवाजे के पीछे नंबर 2 यानी ये है दरवाजा नंबर 2। ये गुलाबी ट्रक लगता है लूपी के लिए। ये लो लूपी, अब हमारे पास बचे हैं 2 वाहन। दरवाजे के पीछे नंबर 3 हमारे पास है भविष्य की गाड़ी। अरे यहाँ पर तो बहुत सारे बुलबुले बन रहे हैं, यानी कुछ अनोखा मिलने वाला है। अरे वाह, गोल्ड लैम्बोर्गिनी रोडी द रोबोट के लिए। ये गाड़ी बहुत तेज लगती है। और आखिर में डोर नंबर 4। चलो देखते हैं कि ये क्या बना। नारंगी टैक्सी। बहुत बढ़िया। ये लो जेनेविव, तुम इसके साथ खेल सकती हो। क्या तुम चारों इन गाड़ियों में बैठना चाहोगे?